में देखता है। मेरी एक कविता है धुंध, ये जीवन का भी धुंध है और उस धुंध को मैं आपके सामने 4 पंक्तियों को रखता हूं। प्रकृति की नीरवता को चीरती प्रातः की रूपहली किरण, हमारे अभिभावक आसाम जी गौर करेंगे। प्रकृति की नीरवता को चीरती प्रातः की रूपहली किरण, शहर की जबान होती सड़कें, कदम बढ़ाते टहलते शहरी, कुछ समय बाद ये कदमें रेंगने लगे, अब सड़क पर रेंगते झगड़ते शहरी। चांद धुआं गाड़ियों का कसमकस, चिल्लाते लोग, कोलाहल की प्रतिध्वनियां, दौड़ती जिंदगी, परेशान लोग, गुम की गाड़ी। जिंदगी के बिंब को निगलने लगा धुंध, प्रकृति के बटान ही अब निगलने लगा, अमृत के बदले जहर घुलने लगा। प्रकृति ने फिर अपना आगोश फैलाया, अंबर की गोद में ढलती रातें, शहर की नीरवता आकार लेने लगी। यह क्या, अगले कोलाहल की फिर तैयारी? शहर वैभव की सदारत है या शांति का शमशान? यह सृजन की है आराधना या उजरते प्यार की साधना? हमें प्रकृति की गोद में सो जाने दो, अंधी विकास की दौड़ से दूर हो जाने दो। मित्रों, मैं ये बात इसलिए कहता कि जब आप कवि सम्मेलनों में जाते हैं और कवि को देखते हैं तो कवि ठीक कहा हमारे गुरुदेव ने कि कवि सत्य कहता है, कभी चेहरों की भाषा नहीं पढ़ता, कभी आपके प्रभाव को नहीं देखता, कभी बिगाड़ की डर से ईमान की बात नहीं कहेंगे ऐसा नहीं सोचता। कभी कभी है और कभी जो देखता है वही कहता है, सत्य को परोसता है। यही कारण है कि जब इलाहाबाद की सड़कों पर जा रहे हैं निर्वस्त्र व्यक्ति एक छोटी सी लंगोटी पहने हुए, तो वो देखता है तो कहता है वो दौड़ती पत्थर इलाहाबाद के पथ पर। और जिस धरती पर आप आए हैं आपका स्वागत है, ये दिनकर की धरती है और दिनकर ने भी सत्य कहा है, दिनकर ने भी सत्य को परोसा है। और जब जब भी लगा कि जिसके साथ हम खड़े हैं वही यदि रॉन्ग बॉक्स में है तो दिनकर ने उसको भी ललकारा और वो कविता भी आप जानते हैं। अपनी बात को बहुत आगे न बढ़ाते हुए संकेत भाव में मैं केवल इतना ही कहना चाहता कि जीवन की जिन विधाओं में हम जहां खड़े हैं, राजनीति सेवा पर आधारित होना चाहिए, जीवन मूल्यों पर आधारित होना चाहिए और समाज का जो आदर्श है वही हमारा आदर्श होगा। उसी जुबान को, उसी सत्य को हम परोसते रहेंगे, यही कविता है और इसी कविता को गुनगुनाना है। यही जीवन का सत्य है और यही राष्ट्र आराधना है। इसी राष्ट्र आराधना को हम गुनगुनाते रहें, कविता में पिरोते रहें और समाज के सामने परोसते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।